नमस्कार दोस्तों, कॉल करने पर आवाज़ न तो जा रहा है और न आवाज़ उधर से आ रहा है। अब इस सेटिंग को कैसे ठीक करेंगे आपको हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों, अगर आपके फ़ोन के अंदर कॉल कर रहे हैं किसी और के पास तो आवाज़ नहीं जा रहा है, तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन का जो माइक का ये जो होल होता है दोस्तों, आपको इसको सुई से या फिर पतले किसी भी चीज़ से इसको साफ़ कर लेनी है। कई बार इसके अंदर गंदा जो है डस्ट चला जाता है, ये जो है छेद जो है बंद हो जाता है, तो आवाज़ हमारा पास नहीं करता है। ठीक है, आपने अगर कर लिया फिर भी आवाज़ आपका नहीं जा रहा है और आवाज़ उधर से आ भी नहीं रहा है, तो कैसे ठीक करेंगे चलिए आपको इस वीडियो में बताते हैं। तो आपको दोस्तों यहाँ पे अपने फ़ोन के अंदर सेटिंग्स के अंदर आपको जानी है। सेटिंग्स के अंदर अगर आप आते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो ये जो फ़ोन है सैमसंग का फ़ोन है, तो हो सकता है आपके पास किसी और कंपनी का फ़ोन हो। तो आपको यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हुए आनी है एक सेटिंग के अंदर जिसका नाम है ऐप्स करके, है ना। आपको ऐप्स के ऊपर आने के बाद हो सकता है आपके फ़ोन के अंदर ऐप मैनेजमेंट करके दिखाई दे, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो जितना भी ऐप्स आपके फ़ोन के अंदर होगा सब कुछ यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। तो दोस्तों, जिस ऐप से हम बात करते हैं या फिर किसी और का बात सुनते हैं उसका नाम है दोस्तों फ़ोन करके, है ना। फ़ोन ऐप्स होता है, उसी के ज़रिए हम बात करते हैं। कई सारे फ़ोन के अंदर एक कॉल्स के नाम से भी होता है, तो आपको देखना है वो ऐप कहाँ पर है। तो आपको इस तरह से स्क्रॉल करते हुए देखनी है वो ऐप कहाँ पर है। ये देखिए मैं देख रहा हूँ कहाँ पर मिलता है। अगर आप चाहें तो दोस्तों आप ऊपर में सर्च भी करके देख सकते हैं, आपको आसानी से मिल जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे फ़ोन करके यहाँ पे मिल गया। हो सकता है आपके फ़ोन के अंदर एक कॉल्स करके हो, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको इसको फोर्स टू स्टॉप यहाँ पे कर देनी है। ओके के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। ठीक है, फिर आपको यहाँ पे परमिशन वगैरह सब कुछ यहाँ पे दे देनी है। ठीक है, ये परमिशन आपको नहीं देना है। और यहाँ पे आपने फोर्स सेटअप कर दिया, उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके यहाँ पे स्टोरेज के अंदर जानी है और आपको यहाँ पे क्लियर डाटा के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, आपने इतना कर दिया। उसके बाद बैक जानी है। बैक जाने के बाद आपको यहाँ पे दोस्तों परमिशन आपको यहाँ पे दे देनी है। ठीक है, परमिशन आपने सब कुछ यहाँ पे दे दिया, तो फिर आपको जो है यहाँ पे बैक जानी है और फिर आपको कॉल लगानी है और आप देखेंगे आपकी जो है बात होगी तो आवाज़ आपकी जाएगी, उधर से आवाज़ आएगी। अगर आवाज़ नहीं आ रही है तो आपको फिर से अपने फ़ोन के अंदर एक बार जो है मोबाइल को फ्लाइट मोड करके फिर से आपको करना है। देखेंगे आपका फ़ोन सही हो जाएगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।